अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करते सारे दोस्त खैरियत नाल ते बिल्कुल ठीक हो। सो आज आ गए थोड़ा फिर नई वीडियो के नाल। इस टाइम सेटअप देख रहा था फिर नशन दाना पानी करना है, लेकिन उस तो पहले यार मेरा मोटरसाइकिल कोई ख़राब थी पिछले कुछ जाना तो काफ़ी ज़्यादा मसला करीना भी आए तो मैं क्यों ना ये सारी सैटिंग शैटिंग की जी तकरीबन थी सकी ट्यूनिंग शूनिंग उस वक्त कोई टैंकी शैंकी चेंज करनी है। इस टाइम थारे मेरा मोटरसाइकिल खड़का के रख दिता, बिल्कुल सारिया चीज़ा जी ला के थले कर दी तो मिट्टी बहुत ज़्यादा जमी पई यार, क्योंकि चिकना शिकना तो मारी रहे दफ़ा ये पहले तक करे सफाई मिट्टी चेक करेंगे पे उन्होंने नंगा शंगा कर छोड़े। मैं तो हो इं चाहिए कि चलावन तो आसानी थी सी बहरहाल ये सफाई शफाई करीने तो इसमें बिल्कुल फ्रैश करीने टैंकी भी वो चेंज करीने क्योंकि इसे कचरा बहुत ज़्यादा तो इस वजह को टैंकी करीने ये थोड़ी लीक ही है, इस वजह कोई मसला है। बाकी मोटरसाइकिल की हालत बिल्कुल फ्रैश करीने इंशाल्लाह उस तो बाद आपको दिखाने की मोटरसाइकिल की है। अल्हम्दुलिल्लाह जी सारा काम तकरीबन फाइनल थी गया। हम छोटे मोटे काम इन बस टापी शापी लाने दे टैंकी ढक्कन दे पेट्रोल पाने बस काम फाइनल। सारों तो पहले पेट्रोल पहने हैं, सब तो महंगी आइटम इतना महंगा वो चीज़ है जी आजकल लभदी औखी है। अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम सारा फिर फाइनल करके बाइक अल्हम्दुलिल्लाह रेडी थी गई, बस सिर्फ टापे चेंज कराने वो इंशाल्लाह आज चक्कर लगा कल चक्कर लगा वो चेंज करा सो। बाकी सारे बिरादर देसी जुगाड़ ट्राईपोर्ट तोड़ गया है, असा देसी जुगाड़ ला के काम चलाते हैं क्योंकि काम चलाना होंगे ना बेसिकली तब केड़ा काम होंगे पानी शानी हूँ लाना पर इन्होंने पानी आना भी मोटरसाइकिल होंगे नहीं ने इसमें इंशाल्लाह बाद ही दोबारा सर्विस सर्विस करे सो। अल्हम्दुलिल्लाह जी सारे काम शाम मुका के फाइनल करके नहा धो के फ्रेश हैं, रोटी शोटी खा ली है। रोटी खाने तो बाद हम थोड़े परिंदा टाइम दे क्योंकि दाना शाने चेक करना और कोई परिंदा का चेक करना कि क्या होते बच्चे वगैरह निकलेंगे नहीं, क्योंकि मैंने लगता है कि यार कुछ परिंदे हाँ जिन्हें अंडे रहते हैं दोनों दवाई के चेक कर हैं। बाकी इस टाइम मेरे हाथ ही अंगूर ये दीने अपने मिठू में चुलबुल ये लो चुलबुल आजा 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 ये लो हाँ जी वेलवी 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 चलो वेलवी अच्छे रख दी ने तले 2 4 ये हो गया जी तुम्हारे हेलो पार्टनर। यार इसनों बहुत ज़्यादा गुस्से वाली है तो इसनों दे देते हैं। बाकी हम लाजा बाहर गए थे दवाई के देखन बाकी दे दें उन्होंने क्या हाल है तो बच्चे वगैरह निकलेंगे नहीं उन्होंने वहीं के देखा दाना शाना चाहिए उन्होंने वहीं के दे दें। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम सैटअप ते आ गए हैं तो मेरे हिसाब से सिर्फ इन्होंने दाना राना भी है और इतने वहीं चेक करने के बच्चे निकलेंगे नहीं क्योंकि इतने अंडे आए हुए इन्होंने काम चेक करो
भाई जान यही कि को लगी तो उठना को नहीं 6 साल अपना कद बुत देखते काम चेक कर इधर साइज देखो तो इधर साइज देखो इस नाल भेड़ मारना है होते चल तेरी आखिर चल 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 माल वाह भाई वाह जवान चेक की ने तो जल्दी जल्दी नंदाड़ा पहनने वाले थे वहीं चेक करने की क्या बना पी आज अल्हम्दुलिल्लाह के जी पहुँचे हेलो सारे स्कूल में बैठे ते चेक करना सा इतने अंडे लथे पैन यार लेकिन कंफर्म को नहीं कि बच्चे से चाहिए या नहीं हेलो भाइयों दिखा देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी 2 क्यूट क्यूट बच्चे निकले पैन माशाल्लाह तो मैं लाइट ऑन करके दिखाना ये देखो जी अल्हम्दुलिल्लाह आजा अल्हम्दुलिल्लाह जी सारे काम शाम फाइनल कर दी ते काम फाइनल करने के बाद हम देखन इतने डिठे अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे निकले पैन अल्हम्दुलिल्लाह जी इतने आगे काफ़ी ज़्यादा गुड न्यूज़ मिली है खुशी थी कि यार चलो अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा बच्चे से जाना स्टार्ट थी गए अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम बच्चे निकल आए तो बाकी ज़्यादा तंग नहीं करेंगे बाकी बच्चे कराने वास्ते मुर्गा गिन के आए सी लिखने शौकीन भाई जने चेक करे सो दसावा है किवें मुर्गा कोई है हिसाब दा कि नहीं बच्चों वास्ते गिन के आप वधन लेकिन ये हाल तक लम जांगड़ पता नहीं करन तैयार सी सन लेकिन माशाल्लाह ये मुर्गा गिना क्योंकि पट्टी छड़ियाँ तैयार मैं क्या चलो इन्ना हो कि सर्दियों मतलब अंडे शंडे ना मिलन अंडे तक बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारा फाइनल कर छोड़े शहजादा अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम थोड़ा भिरा वहना पिया है वाक दे क्योंकि यार बड़ी मुश्किल है थोड़े भिरा को टमी थोड़ी बड़ी कम की आई 10-12 किलो वजन कम करने तो बाद बिल्कुल वध थोड़ा भिरा ढिला पैगी आई वाक शाक छोड़ दी है सारा कुछ तो वध माहौल थोड़ा इतना मज़ा नहीं लग रहा भैया अल्हम्दुलिल्लाह है कि वजन है बरकरार बहुत ज़्यादा मतलब इशू नहीं बना लेकिन ये है कि वजन घटाना तो है यार मेरे रुए की 2.5 किलो भी वजन घटती है तो अस इंशाल्लाह ज़िंदगी तो खुश है तो इस वजह को भला दोबारा दुआ स्टार्ट कर छोड़िए इंशाल्लाह अगर किसी दोस्त काम करने वजन तो उस वास्ते यो है कि यार चीनी छोड़ लियो मतलब बिल्कुल ही नॉर्मल कर छोड़ो जी अपनी रोटी रूटीन दी खाने हो उसमें अद्धा कर छोड़ो तो बाकी ये कर गिनो कि डेली वॉक की करो भजे शजे ना करो नॉर्मल टुरे करो लेकिन ये है कि रोज़ाना 6-7 किलोमीटर इतना तो लाजमी तकरीबन टुरे करो इंशाल्लाह मैं आदा भाई कुछ दिहाड़ा नहीं जना इंशाल्लाह थोन पता लगाना रिजल्ट थोन मिलने लगे वैसे कि हाँ सनल की मैं तो हालांकि पहले जिस स्टार्ट किया था मैं को नहीं लगता कि यार मेरा वो थी सी वजन कम थी सी लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 11 किलो वजन मेरा कम थी गया इसी चीज़ ना और बाद दोबारा मैं आशा से स्टार्ट की थी वह अल्लाह एक दूर यार थी गई तो इंशाल्लाह कल तो दवा 2 साल ऐसी नवीद जड़ा कि मैं लाना मोटी बात इंशाल्लाह प्रॉपर दोबारा तो इंशाल्लाह ऐसा है इस टाइम मैं निकला ना ये माहौल है असल टाइम होंगे ना तो असल टाइम इस साइड से कम अज़ कम बड़ा ज़बरदस्त सुकून का होंगे तुम अगर लुगे भी हो तो सुकून का बन के दे अपना शक करके वापस आ गए तो मसला शसला ये टेंशन वगैरह नहीं होंगी इस वजह को इस टाइम थोड़ा मेरा वहना पिए वक्त अपना सारा वाला टाइम नमाज शमाज पढ़ के गया शाम तो पहले घंटा कर वॉक करके वापस ही आ गया यार सूरज गरूब थी होने चेक करो कि माहौल है माशाल्लाह ज़बरदस्त और इस टाइम थोड़ा फिर अट्रैक्ट करना पे थोड़े लेट थी गए यार अब असल मेरी दोस्त मिली आई तो दोस्त लादा गपशप मारी पुराना क्लास फेलो लादा गपशप लैने लैंदे लेट थी गए लेकिन ये है कि हम वहदे पे अपना इंशाल्लाह जो फाइनल लेना वो पूरा कर गया इंशाल्लाह 10,000 स्टेप जो तोड़ने इंशाल्लाह फाइनल कर गया